अरे दैया रे दैया, इनमें से कौन सी गाड़ी चोरी की है? क्या आप पहचान सकते हैं? यह वाली गाड़ी चोरी की है, लेकिन उससे पहले रुक जा बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी। लेकिन तुम्हें इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। और 5 सच्चे मित्र को यह वीडियो शेयर करना होगा और जाते जाते बेटा कमेंट में सरस्वती माँ लिख देना। इसका तो पापड़ बन गया।